Hello everyone, I am Dr. Sirajul Akfaisi. I welcome you in my YouTube channel. Today in this video, I am going to talk about disconnection chemistry. You know, this is very important topic for NET CSIR examinations. So let us start learning of disconnection chemistry. The word itself saying some connection and disconnections. Means connections, you understand the connections. If you remove some functional groups and some bond, so disconnections. So step by step we can learn this concept in this video. So first I will introduce about disconnection approach, retrosynthetic analysis and frequently asked questions, CX disconnections. You know the CX bond connections. If you remove the CX separately, then this is the CX disconnections. One group disconnection and two group disconnections. And CC disconnections. So one group disconnection means one groups disconnect and break the bond. Two group disconnections. And if disconnection happen with the carbon-carbon bond, then one carbon and another carbon which is attached with the bonds, they are separated. So disconnection approach, what does it mean? So an approach for designing organic synthesis which involves breaking down of target molecules into available starting material by imaginary breaking of bond, that is the disconnection. And by functional group interconversion is known as disconnection approach or retrosynthesis of synthesis backward. This is the process of synthesis design which start with the products and work backward towards the starting materials. So that is retrosynthesis is indicated by this special arrow symbol. What does it mean? Iska matlab ye hai कि जब कोई रिएक्शंस को आप बैकवर्ड सोचते हैं, एक तो जब बना जैसे x प्लस वाई से z बना, अब z के अंदर क्या है उसको हम बैकवर्ड देखना चाहते हैं, तो x प्लस वाई इट गिव्स z, दैट इज नॉर्मल सिंथेसिस. वी ऑल नो दैट, वी हैव लर्न फ्रॉम द बिगनिंग, वट एवर वी हैव लर्न इन केमिस्ट्री अप टू नाउ MSc, वी हैव द x प्लस वाई एंड इट गिव्स द z. But Z contains X plus Y, we want to check it. इसको हम देखना चाहते हैं, तो उसको हम break करना चाहते हैं. तो if Z gives X plus Y, that is the retrosynthesis. Now I think you understand the disconnection approach. I repeat कि अगर कोई चीज़ के मिलने से कोई चीज़ बनता है और बने हुए चीज़ को हम फिर से देखना चाहते हैं कि इस चीज़ से बना है, जिसको बैकवर्ड कहते हैं, तो उसको हम लोग रेट्रोसिंथेसिस के नाम से जानते हैं. व्हाई रेट्रोसिंथेसिस, इसकी ज़रूरत क्या है, दैट इज़ ए क्वेश्चंस. सो यू शुड नो अबाउट द डिसकनेक्शंस बिकॉज द रीजंस यू विल लर्न इन रिसर्च फर्स्ट यू प्रिपेयर फॉर योर नेट एग्जामिनेशंस. उससे आपको सिंथेसिस में फायदा मिल जाता है. नाउ डिसकनेक्शन अप्रोच, द एरोमेटिक एमाइड एमिलोफोलाइड इज ए कार्डियक एंटी आर्थ्रमिटिक एजेंट्स बिकॉज वी सी दैट इट इज एन एमाइड. वी नो दैट इट कैन बी मेड क्वाइट सिंपली फ्रॉम पैरानाइट्रोस नाइट्रोसोबेंजाइल क्लोराइड एंड 2,6 डाइमिथाइल एनिलीन. अगेन we can represent this using a retrosynthetic arrow. Mentally breaking a molecules into its components parts like this is known as disconnection, and it's helpful to indicate the site of disconnection with wiggy line as we have here. aap yahan par dekhen is concept ko ke kya hai concept disconnection chemistry. aapke paas ek molecules hai jiska naam hai N26 डाइमिथाइल फिनाइल 4 नाइट्रोबेंजामाइड. अब हम ये देखना चाहते हैं कि ये किस किस चीज़ से मिलकर बना होगा, तो उसको हम डिसकनेक्ट करना चाहते हैं.
तो ये पता लग रहा है कि ये जो एमाइट बॉन्ड का है फॉर्मेशंस हुआ, तो कहीं ना कहीं 4-नाइट्रोबेंजाइल क्लोराइड होगा और 2,6-डाईमिथाइल एनिलीन से बना होगा। ये हमारी बेसिक केमिस्ट्री बताती है। तो हमने मेंटली प्रिपेयर किया कि इस कंपाउंड्स को ब्रेक करते हैं, तो इसी कोई ब्रेकिंग को रेट्रो सिंथेटिक एरो, ये देख रहे हैं डबल एरो, और इसको डिस्कनेक्शन केमिस्ट्री के एग्जांपल्स माने जाते हैं। नाउ आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा कि व्हाट इज़ द मीनिंग ऑफ डिस्कनेक्शंस, एंड दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कंपाउंड्स बिकॉज इन नेट एग्जामिनेशंस दे विल प्रोवाइड यू दैट टाइप ऑफ मॉलिक्यूल्स एंड यू हैव द ऑप्शंस कि दिस कंपाउंड कंसिस्ट्स विच टू कंपोनेंट्स आफ्टर डिस्कनेक्शन। नाउ फ्रेंड, रेट्रोसिंथेटिक एनालिसिस फ्रीक्वेंटली आस्क क्वेश्चंस, हाउ टू चूज डिस्कनेक्शन, दिस इज द इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन। दीज आर द फ्यू जनरल स्ट्रेटेजी विच आर इम्पॉर्टेंट पॉइंट इंट्रोड्यूस विच अप्लाई टू द होल ऑफ सिंथेटिक डिजाइन रादर देन वन पार्टिकुलर एरिया। द मेन च्वाइस इज बिटवीन द वेरियस डिस्कनेक्शन, इवन सच ए सिंपल डिस्कनेक्शन एज द फॉलोइंग एल्कोहल कैन बी डिस्कनेक्टेड। यू कैन सी यू हैव दिस मॉलिकुल्स एंड यू वॉन्ट टू ब्रेक डिस्कनेक्ट सेपरेटली, सो वी वॉन्ट टू गेट बैक टू सिंपल स्टार्टिंग मटेरियल्स एंड वी शैल डू इट वी डिस्कनेक्शंस एंड बॉन्ड विच आर सो टुआर्ड द मिडिल ऑफ द मॉलिकुल्स दे आर बाई ब्रेकिंग इन टू टू रिजनेबल इक्वल हाफ रादर दैन चॉपिंग ऑफ वन और टू कार्बन एटम फ्रॉम द इंड। सो इसमें करना क्या है आपको कि वहाँ से काटें जहाँ से हाफ भाग में कट जाए, ऐसा नहीं कि कार्बन सब कार्बन को अलग अलग कर रहे हैं, वैसा नहीं करना। एट ए ब्रांच एज दिस इज द मोर लाइकली टू गिव स्ट्रेट चेन फ्रैगमेंट्स एंड दीज आर मोर लाइकली टू बी अवेलेबल। डिस्कनेक्शंस वेरी ऑफन टेक प्लेस इमिडिएटली एडजेसेंट टू और वेरी क्लोज टू फंक्शनल ग्रुप्स, वहाँ से आपको काटना है जहाँ पर फंक्शनल ग्रुप नज़दीक है द टारगेट मॉलिक्यूल्स, एंड दिस इज प्रीटी मच इनविटेबल गिवेन दैट फंक्शनलिटी ऑलमोस्ट इनवेरेबली फ्रॉम द फॉरवर्डेशन। तो इस कंपाउंड में आप देखें वेवी टाइप्स की जो कटिंग है, इसमें कैसे यहाँ से यहाँ से यहाँ से यहाँ से ए लॉट ऑफ ऑप्शन टू कट, बट यू गिव द प्रिफरेंस दिस फंक्शनल ग्रुप्स एंड हाफ, इफ यू कट हेयर देन हाफ मॉलिक्यूल्स। सो लुक एट हेयर डिस्कनेक्शंस फार अवे फ्रॉम ओ एच ग्रुप्स,